इस्रायल आणि इराणमधील वाढत्या तणावाच्या पार्श्वभूमीवर भारताने आपल्या नागरिकांच्या सुरक्षितेसाठी ऑपरेशन सिंधू सुरू केला आहे या अंतर्गत काल रात्री दोनशे नव्वद भारतीयांना घेऊन एक विशेष विमान नवी दिल्लीत दाखल झालं इस्रायलने तेरा जून रोजी इराणमध्ये केलेल्या हवाई हल्ल्यानंतर परिस्थिती अधिक गंभीर झाली आहे या वाढत्या अस्थिरतेमुळे इराणमध्ये अडकलेल्या भारतीय नागरिकांना सुरक्षितपणे परत आणण्याकरिता भारत सरकारने ऑपरेशन सिंधू सुरू केला आहे हे एक स्थलांतर केंद्रित अभियान असून यात विद्यार्थी व्यावसायिक नाविक आणि यात्री यात्रेकरू अशा विविध भारतीयांचा समावेश आहे वहाँ से आने में तो यानी फ्लाइट्स वगैरह तो सब बंद है और इंडियन गवर्नमेंट ने सपोर्ट की है इसमें यही फ्लाइट्स शुरू हुई है यानी एक कलाई थी और एक आ जाई नहीं, नहीं हम लोग गए थे ईरान शादी करने सैद मंजूर अब्बास जी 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 जी, जी नहीं वहाँ अंदर तो ऐसा नहीं लग रहा था लेकिन वो बाहर बहुत ज्यादा यानी वैसे मिजाइल्स वगैरह आती थी और हवा से हवा में डिस्ट्रॉय करते थे वो लोग काफी आवाजें आती थी कल भी आई और कुछ खुम में भी हुआ अटैक लेकिन माशाल्लाह हम लोग सेफ थे और इंडियन एम्बेसी ने हमारा बहुत सपोर्ट किया है अल्हम्दुलिल्लाह जो भी हमारी समझिए गवर्नमेंट ने जो भी माशाल्लाह इंतजाम किए थे वहाँ पे भी हम लोगों को रहने में भी माशाल्लाह बहुत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा था और खाने का भी पीने का भी माशाल्लाह अभी तक तो हम लोग को कोई को भी तकलीफ नहीं हुई और अल्हम्दुलिल्लाह कि की वहाँ से फिर यहाँ पे भी हम लोग बहुत अच्छे से बहुत खैरियत से आ गए हालात तो मतलब कुछ जगह ख़राब भी है और कुछ जगह क्रिटिकल कुछ जगह ठीक भी है बट जहाँ से हम लोग आए अराक वहाँ पर भी कुछ हुआ है थोड़ा बहुत मिसाइल का और अभी हम फिर मशहद आए वहाँ पर भी कुछ मिसाइल वगैरह हुए थे तो थोड़ा डरे हुए थे सारे बच्चे तो अभी बट बत... इंडिया ने इतना अच्छा हमारी गवर्नमेंट ने इतना अच्छा सिस्टम किया तो उसके लिए थैंक यू सो मच और हम अच्छा सेफली हम यहाँ आ गए वो सबसे अच्छा है या ऑपरेशन मुळे ईरानमधील आपल्या नागरिकांच्या सुरक्षेसाठी भारत सरकार किती कटिबद्ध आहेत हे पुन्हा एकदा सिद्ध झाला आहेत ऑपरेशन सिंधुअंतर्गत अजूनही अनेक भारतीयांना परत आणण्याचे प्रयत्न सुरू आहेत आणि परराष्ट्र मंत्रालय 24 तास त्यांच्या मदतीसाठी उपलब्ध आहेत